नमस्कार दोस्तों। आज है टाइपिंग का डे 3 यानी तीसरा दिन। हम सबसे पहले देख लेते हैं कि हमने पहले दिन आपको क्या बताया था और दूसरे दिन क्या बताया था। फिर हम बताएंगे कि आज आपको क्या करना है और सीखना है। तो सबसे पहले हमने जो आपको बताया था कि होम रो पे अपनी फिंगर का प्लेसमेंट कैसे करना है। देखिए, लेफ्ट हैंड का A S D F, राइट हैंड का सेमीकोलम L K J और राइट हैंड का जो थम थम है इसको स्पेस बार पर प्लेस करना है। ठीक है, आपने उंगलियों का प्लेसमेंट कर लिया। देखिए, अब आपको कैसे प्रेस करना है जो पहले दिन बताया था वो मैं थोड़े 1 मिनट आपको रिपीट करके बताता हूँ। A S D F स्पेस सेमीकोलम L K J स्पेस। ये पहले दिन की प्रैक्टिस थी। A S D F स्पेस सेमीकोलम L K J स्पेस। ये रही पहले दिन की जो आपने सीख ली है। अब दूसरे दिन हमने क्या बताया था आपको कि आपको G और H प्रेस करना है। कैसे? देखिए, इधर से लेफ्ट हैंड A S D F G F स्पेस सेमीकोलम L K J स्पेस। जो F वाली फिंगर है इसको F प्रेस करके फिर G भी प्रेस करनी है, फिर दोबारा F प्रेस करना है, क्योंकि इसके लिए ये वाली फिंगर तो आएगी नहीं। ठीक है, और जो J वाली फिंगर है इसको H प्रेस करना है और J भी प्रेस करना है। ठीक है, तो जो हमने दूसरे दिन की प्रैक्टिस आपको बताई थी उसमें देखिए A S D F G F स्पेस सेमीकोलम L K J स्पेस। ये आपके दूसरे दिन की प्रैक्टिस थी। ठीक है, वो भी वाले वीडियो देख लीजिए यदि आपने नहीं देखे तो। और इनकी 2-2 घंटे आपको प्रैक्टिस करनी है। आज है तीसरा दिन, तो आज आपको क्या प्रैक्टिस करनी है? आज हम आपको कुछ वर्ड देंगे जिनको आपको टाइप करना है। ठीक है, इसके साथ ये वाली की भी आपको इन्वर्टेड कॉमा, इसकी को बोलते हैं इन्वर्टेड कॉमा, ये भी आपको उन्हीं के साथ प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, जब हम ऐसे रखेंगे तो इसको राइट हैंड की जो छोटी वाली थंब फिंगर है ना, इससे प्रेस करनी है। राइट हैंड की छोटी वाली फिंगर से इसको प्रेस करनी है। ठीक है, तो देखिए इसमें 2 की होती हैं। ठीक है, इसमें तो ये शिफ्ट के साथ प्रेस करनी होती है, वो हम आपको बाद में बताएंगे। अभी हम आपकी उंगलियों की प्लेसमेंट करके और आप कैसे फास्ट टाइपिंग कर पाएंगे वो सिखाएंगे। फिर शिफ्ट और शॉर्टकट ये सब बाद में बताएंगे। ठीक है, तो आज तीसरे दिन का जो हम आपको वर्ड दे रहे हैं वो हम आपको कंप्यूटर पर बताएंगे, क्योंकि कंप्यूटर पर आप MS वर्ड निकाल लीजिए। ठीक है, चलिए कंप्यूटर की स्क्रीन पर उस पर हम आपको बताएंगे आज थर्ड डे का तीसरे दिन की आपको क्या प्रैक्टिस करनी है। 2 घंटे सुबह और 2 घंटे शाम को, तभी आप 10 दिन में टाइपिंग सीख पाएंगे और 1 महीने में आप 30+ फास्ट टाइपिंग कर लेंगे। सबसे पहले अपनी उंगलियों को कीबोर्ड पर प्लेसमेंट कर लीजिए। तो चलिए सबसे पहले आप MS वर्ड या नोटपैड निकाल लीजिए। ठीक है, अब आपको मैं कुछ वर्ड दे रहा हूँ जिनकी आपको आज प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, और जितने मैं वर्ड दे रहा हूँ उसकी हर एक वर्ड की मिनिमम 1 लाइन, कम से कम 1 लाइन आपको टाइप करनी है। ठीक है, देखिए AL स्पेस AK स्पेस AS स्पेस AJ स्पेस AD स्पेस AH स्पेस AG स्पेस। ठीक है, SL स्पेस SK स्पेस SA स्पेस SJ स्पेस SH स्पेस SD स्पेस SG स्पेस SF स्पेस DL स्पेस DK स्पेस DA स्पेस DJ स्पेस DA स्पेस DH स्पेस DS स्पेस DG स्पेस DF स्पेस। फिर FL स्पेस FA स्पेस FJ स्पेस FS स्पेस FH स्पेस FD स्पेस F सेमीकोलम स्पेस FJ स्पेस। ठीक है, आपको ये प्रेस करने हैं। इनकी कम से कम 2 पेज प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, अब जो आपकी ये होम रो है इसमें आपके जो सिंगल इन्वर्टेड कॉमा वाली जो एक की है इसको भी इसी प्रैक्टिस में लेना, उसकी स्पेशल प्रैक्टिस ना करवा के इसी टाइप में आप इंक्लूड कर लीजिए, इसी टाइप में उसकी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो अब हम आपको, ये रहा आपका फर्स्ट स्टेप। अब आपको सेकंड स्टेप क्या करना है। ठीक है, देखिए सेकंड स्टेप AL सिंगल इन्वर्टेड कॉमा स्पेस AS सिंगल इन्वर्टेड कॉमा स्पेस AK सिंगल इन्वर्टेड कॉमा स्पेस AD सिंगल इन्वर्टेड कॉमा स्पेस AJ सिंगल इन्वर्टेड कॉमा स्पेस AF सिंगल इन्वर्टेड कॉमा स्पेस AG सिंगल इन्वर्टेड कॉमा स्पेस AH सिंगल इन्वर्टेड कॉमा स्पेस। इसमें हर एक वर्ड को आपको कम से कम 2-2 लाइन प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, ये रहा आपका दूसरा स्टेप। अब तीसरे दिन का तीसरा स्टेप क्या रहा, देखिए
तीसरे दिन का जो आपका तीसरा स्टेप है, देख ELS सिंगल इन्वर्टेड कोमा स्पेस ADK सेमीकोलम सिंगल इन्वर्टेड कोमा स्पेस AGS सेमीकोलम सिंगल इन्वर्टेड कोमा स्पेस EHD सिंगल इन्वर्टेड कोमा सेमीकोलम स्पेस AJFL स्पेस AZHD स्पेस AKJ स्पेस A सिंगल इन्वर्टेड कोमा G सेमीकोलम स्पेस DKA सिंगल इन्वर्टेड कोमा स्पेस सेमीकोलम SH स्पेस FKL G स्पेस HDJ सिंगल इन्वर्टेड कोमा A सेमीकोलम स्पेस। ये रहे आपका थर्ड स्टेप। जो हमने आपको वर्ड दी है इनकी आपको कम से कम 4 पेज प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। अब आपका फोर्थ स्टेप, सॉरी, जो हमने आपको ये थर्ड स्टेप दिया है इसकी कम से कम 1 पेज ही आपको प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि हम आपको फोर्थ स्टेप देंगे जिसपे आपको हर एक स्टेप की 1 पेज प्रैक्टिस करनी है, आपके 4 पेज हो जाएंगे। अब आपका फोर्थ स्टेप में देखिए ELSK स्पेस EHGJ स्पेस SKDF स्पेस सेमीकोलम DHF स्पेस सिंगल इन्वर्टेड कोमा DGS स्पेस KFLD सेमीकोलम स्पेस AKDL स्पेस HGKF स्पेस सेमीकोलम SKG स्पेस सिंगल इन्वर्टेड कोमा SJF स्पेस ALG सिंगल इन्वर्टेड कोमा सेमीकोलम स्पेस FKEL सेमीकोलम स्पेस FDLH स्पेस GSAJ सेमीकोलम स्पेस। इनकी आपको 1 पेज प्रैक्टिस करनी है। तो देखिए आपका फर्स्ट स्टेप थर्ड का ये वाला, इसका आपको 1 पेज MS वर्ड का या नोटपैड का प्रैक्टिस करनी है आधे घंटे। फिर सेकंड स्टेप की आधे घंटे प्रैक्टिस करनी है 1 पेज। फिर थर्ड स्टेप की आधे घंटे प्रैक्टिस करनी है 1 पेज। टाइम लगे बट गलती ना हो, ठीक है। फिर फोर्थ स्टेप की आधे घंटे प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, कम से कम 1 पेज। और हाँ, अब इसके पहले हमने आपको 2 वीडियो बता दिए। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं, फर्स्ट डे प्रैक्टिस और सेकंड डे प्रैक्टिस, तो आपको अभी हम जो टाइपिंग बता रहे हैं वो समझ में नहीं आएगी, ठीक है। तो आप फर्स्ट डे की जो टाइपिंग प्रैक्टिस है और सेकंड डे की वो आप देख लीजिए, तभी ये समझ में आएगी। उसके उन वीडियो के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, वहाँ से जाके आप पहले फर्स्ट डे वाला टाइपिंग प्रैक्टिस देखिए, फिर सेकंड डे वाला, इसके बाद थर्ड डे वाला, और आप देखिए प्रैक्टिस कीजिए तो आप 10 दिन में टाइपिंग सीख जाएंगे, ठीक है। चलिए प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।